गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. नाउ विद द सप्लीमेंट्री नोटिफिकेशंस फॉर IBPS RRB, IBPS PO and IBPS clerk, many questions are raised by our subscribers. So in this video, we will try to cover most of the questions, and if still some questions are left, we will cover in another video. One frequently asked question is, sir, I registered earlier but could not give exam due to transportation or COVID. Can I apply again? Answer is no. Second is, in case of IBPS RRB, I applied for scale 2 and 3. Can I now apply for scale 1? Answer is no. Third question is, sir, last time I performed badly. Can I reapply and appear again? Answer is no. Then some people, they have applied for a particular state in IBPS clerk. They want to change the state. Is it possible? Answer is no. Can you put another application? Answer is no. Then in case of IBPS PO and clerk, some people are asking, we want to change the preference of bank. Can we do it? Answer is no. That means now this window is open for limited people. Who are these people? One, whose qualification was not complete on the date of last notification. Now they have allowed people whose result has come thereafter up to a particular date. Second, those have not applied for that post as per old notification. That means the people, those have applied, they are not eligible. If you have applied earlier, you are not eligible. This is an important thing which you have to keep in mind. Now, what is the effect if you apply? The effect of application, even if done by wrongly or by mistake, it can take away your chance of the earlier attempt. IBPS can reject both the applications and debar the person. So my advice is, don't test or don't try to make attempt that is not permitted. Be fair, whatever attempts you have done, have faith in God and prepare for mains. How to prepare for main? Already I have covered in my videos. Another question asked by some of you is, what will be impact on cutoff? Whether the cutoff predictions that is done by me in the earlier video still stands or it will change? Now, whether it will change or remain same, that we will discuss after the additional round of examination is over. Right now we cannot discuss, because we are not aware how many people will appear, what is their performance, and how it is going to affect. So that aspect I will also cover, but after completion of additional round of examination. Till now, whatever is your performance, prepare for mains. Cutoffs may not be very high. This is what I can tell you. So whatever is your attempts, focus on mains. I am posting daily video how to prepare for mains. Follow those footsteps, you will be successful. So God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. अब जब से सप्लीमेंट्री नोटिफिकेशन आई है, काफी क्वेश्चंस हैं. लगातार सिमिलर नेचर के क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं. तो इस वीडियो में हम वो फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं, ताकि आपकी ये क्लैरिटी हो जाए. फिर भी कोई क्वेश्चन रह जाएंगे, आप पोस्ट कर सकते हो, उसको हम फ्यूचर वीडियो में कवर कर लेंगे. पहला सेट ऑफ क्वेश्चन है कि मैंने पहले रजिस्टर किया था इस एग्जाम के लिए, मगर एग्जाम नहीं दिया किसी भी कारण से, ट्रांसपोर्टेशन नहीं थी, कोविड था, कोई और कारण था, क्या मैं अब एग्जाम दे सकता हूँ? आंसर है नहीं.
क्या मैं दोबारा रजिस्टर कर सकता हूँ? आंसर है नहीं। दूसरा तरह का क्वेश्चन ये है कि IBPS RRB स्केल 2-3 का मैंने एग्जाम दे दिया है या रजिस्टर किया था, अब मैं क्या ऑफिसर में रजिस्टर कर सकता हूँ? आंसर है नहीं, क्योंकि पुराने नोटिफिकेशन में ये क्लियर था कि या तो आप स्केल 1 अप्लाई कर सकते हैं या स्केल 2 और 3, तो वो अभी भी लागू है। तीसरी चीज़ है कि मेरी परफॉर्मेंस कम रह गई थी पिछले एग्ज़ाम में, मैं रीअपियर करना चाहता हूँ, क्या मैं नया रजिस्ट्रेशन करके दोबारा अपियर हो सकता हूँ? आंसर है नहीं, ये आपके लिए नहीं है। इसके बाद है कि मैंने पहले कोई और स्टेट भर दिया था, अब मैं स्टेट बदलना चाहता हूँ अपनी एप्लीकेशन में IBPS क्लर्क में, क्या मैं बदल सकता हूँ? आंसर है नहीं। मैंने स्टेट की जो बैंक की प्रेफरेंस है दी थी पहले फॉर्म में IBPS PO और IBPS क्लर्क में, क्या अब मैं ये प्रेफरेंस बदल सकता हूँ? आंसर है नहीं। तो कहने का अभिप्राय ये है कि ये जो अब रजिस्ट्रेशन हो रही है, ये जो नई रजिस्ट्रेशन हो रही है, कुछ लोग क्योंकि रजिस्ट्रेशन वर्ड यूज कर रहे हैं तो उससे कंफ्यूजन पैदा हो रहा है, ये रजिस्ट्रेशन नहीं है, ये एडिशनल रजिस्ट्रेशन है, वर्ड है सप्लीमेंट्री। देयर इज समथिंग विच इज मेन एंड नाउ दे आर अटैचिंग समथिंग मोर दैट इज कॉल्ड सप्लीमेंट्री। तो ये एक एडिशनल एग्जाम है उन लोगों के लिए जिन्होंने पहले अप्लाई नहीं किया, वो लोग या जो क्वालिफिकेशन वाइज एलिजिबल नहीं थे उस समय। अब बात समझ रहे हैं? तो दो तरह के लोगों को उन्होंने ये मौका दिया, जिन्होंने पहले नोटिफिकेशन में अप्लाई नहीं किया, एलिजिबल तो थे मगर अप्लाई नहीं किया। दूसरे वो थे, वो अप्लाई नहीं कर पाए क्योंकि एलिजिबल नहीं थे, रिजल्ट लेट आया या रिजल्ट आने वाला है एक डेट तक, ये उनके लिए। तो मेरा ख्याल ये बिल्कुल क्लियर है और हम इसके इसकी भावना के अनुरूप ही चले। अब कुछ लोग कहते हैं सर एप्लीकेशन लगा दें तो क्या होगा? देखो, अगर एप्लीकेशन लगाते हैं बहुत चांसेस है IBPS आपकी दोनों एप्लीकेशनें रिजेक्ट कर दे, इसलिए ये रिस्क मत लीजिएगा। जो हो गया उस पर भगवान पे भरोसा करो और मेन की तैयारी करो। अब कुछ लोगों का प्रश्न ये है कि सर कट ऑफ क्या होगा, बढ़ेगा घटेगा क्या होगा? देखो, अभी ये अंदाजा लगाना सही नहीं रहेगा, जब एडिशनल राउंड ऑफ एग्जाम हो जाएगा तो हमें पता लगेगा कितने लोग बैठे, उनकी क्या परफॉर्मेंस रही, और कंसोलिडेट करके तब हम कट ऑफ का अनुमान लगा सकते हैं, अभी नहीं लगा सकते। तो इसलिए अभी के लिए सलाह आपको क्या है कि जो भी आपकी अटेम्प्ट हुई है, आप ये मान के चलिए आपका पेपर पास हो जाएगा, पॉजिटिव सोचिए और मेन की तैयारी करिए। और मेन की कैसे तैयारी करनी है, मैं समय समय पे रोज आपको वीडियो डाल रहा हूँ, उसको फोकस करके उसको करिए, टाइम मत जाया करिए, और बिल्कुल भी किसी की मिस गाइडेंस में आके अपना बना बनाया खेल मत बिगाड़ लेना। मेरे को पता है कई बड़े धुरंधर लोग हैं, तरह तरह के आइडियाज दे देंगे, प्रोफाइल चेंज कर लो, ये चेंज कर लो, वो सब आप खुद ही फंस जाएंगे उसके अंदर जाल में, वो बिल्कुल मत करिए। अब ईमानदारी से अपना पेपर दीजिए, ईमानदारी से इंफॉर्मेशन दीजिए, आपने जो भी किया है बड़ी अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटीज है, वैकेंसी ऑलरेडी बढ़ गई है, अभी और बढ़ेंगी, तो अपने अपने काम पे जोर दीजिए, पढ़ाई पे जोर दीजिए। शुरू से मैं ये कहता आ रहा हूँ, जिन लोगों ने इस कहने को माना है, आप देख रहे हैं लोग कमेंट करके बता रहे हैं कि सर हमें फ़ायदा हुआ है, हम पास हो गए हैं, हजारों लोगों की नौकरी लग गई है, हजारों की और लगेगी, 1 लाख मैं टारगेट लेके चल रहा हूँ अपनी जीवन के अंदर कि मैं 1 लाख लोगों की मदद कर सकूँ इस चैनल के थ्रू, और ईश्वर ने चाहा तो ऐसा होगा, मुझे पूर्ण विश्वास है। गॉड ब्लेस यू ऑल।